दोनों पाइप ठंडा होना चाहिए। ये दोनों पाइप। हाँ, ये ठंडा होगा आपका कूलिंग करेगा अंदर। छूने से कोई दिक्कत नहीं होता। छुइए छुइए, कोई दिक्कत ना नहीं। ना वही पूछ रहे हैं। कुछ हो रहा है, बहुत को डर लगता है। ना वही नहीं नहीं, सही भी, कभी कभी अर्थिंग भी आता है इसमें। हाँ इसीलिए बोल रहे हैं। कहीं पहले कुछ ज़्यादा करता था कूलिंग, समझे? कूलिंग कम हो गया और इस तरह का आवाज़ करता है। हाँ जबकि कुछ इसी तरह का साउंड करता है ना, खसखसाहट के इसी तरह का साउंड कर रहा है। हाँ ये कस्टमर का यही कहना है कि ये एसी जब चल रहा है तो कूलिंग भी कम कर रहा है, प्लस इसमें नॉइज़ आ रहा है, मतलब आपको साउंड का आवाज़ आएगा घरघराहट टाइप का। तो उनका कहना बिल्कुल सही था। मैंने जब इसको चेकआउट किया बढ़िया तरीक़े से तो मैंने ये नोटिस किया कि इसमें साउंड कर रहा है, प्लस मैंने इसको कवर वगैरह को ओपन नहीं किया, डायरेक्टली फ़िल्टर को निकाला हूँ। और फ़िल्टर को निकालने के बाद मैं चेक कर रहा हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या हो सकता है, नॉइज़ वगैरह इसका कम हुआ या फिर साउंड वगैरह ख़त्म हुआ या नहीं। हाँ हाँ मैंने हल्का आ रहा। हाँ किसका? इस फिल्टर की वजह से फ्रेंड्स इसमें आपका कूलिंग कम आ रहा था, प्लस इसमें नॉइज़ आ रहा था, साउंड का आवाज़, क्योंकि हवा जो है वो प्रॉपर तरीके से एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा था, जिसके वजह से ये साउंड का प्रॉब्लम आ रहा था हमें। तो इसको हमें फ़िल्टर को सबसे पहले मैं क्लीन कर दूंगा, क्लीन करने के बाद फिट करूंगा तो उसके बाद ये साउंड भी कम हो जाएगा, प्लस इसमें आपका जो कूलिंग होता है वो ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। उसके अलावा भी मैंने इंटरनली अंदर में चेक किया कि ऐसा नहीं कि ब्लोअर वगैरह कहीं पर टच कर रहा है या फिर ब्लोअर के अंदर कुछ पार्ट्स वगैरह फंस गया हो, तो ऐसा कुछ नहीं था। नॉर्मली हमारा फ़िल्टर का ही मेनली प्रॉब्लम था, जिसकी वजह से हमें साउंड का प्रॉब्लम आ रहा था। तो प्रॉपर तरीके से मैंने इसको आधा घंटा चलाया, रन कराया, तो भाई कोई दिक्कत नहीं आ रहा था। अब मैं क्या कर रहा हूँ, फ़िल्टर को अच्छा तरीके से तो साफ़ कर दिया हूँ। अब इसको हम लोग लगाएंगे, उसके बाद भी चेक करेंगे कि क्या इसमें इस तरह का इशू आ रहा है फिर नहीं आ रहा है। मैं कस्टमर को भी बता रहा था कि किस तरह से इसको फिट किया जाता है, आप भी इस टेक्निक को सीख लो। फ़िल्टर इजीली निकाला जाता है और किस तरह से इसको लगाया जाता है, ताकि आने वाले समय में आपको टेक्नीशियन से कम ज़रूरत पड़े फ़िल्टर की वजह से। तो मैंने उन्हें बता दिया प्रॉपर तरीक़े से, और वो भी सीख गए कि फ़िल्टर किस तरह से निकाल करके इसको साफ़ किया जाता है। इससे क्या होगा, आने वाले समय में मतलब जो कस्टमर है उनको प्रॉब्लम नहीं होगा और उनको कूलिंग हमेशा मिलता रहेगा। फ़िल्टर की वजह से तो खास करके प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो अब मैंने क्या किया, ऑडियो यूनिट पे पास मैं गया हूँ और ऑडियो यूनिट भी प्रॉपर तरीके से चेक कर ले रहा हूँ कि ऐसा नहीं कि हवा का फ़्लो कम आ रहा हो या फिर इसका जो पाइप है उसमें कूलिंग वगैरह का प्रॉब्लम हो। तो मैंने सारा चीज़ को टच करके चेक कर लिया हूँ कि इसमें गैस वगैरह का प्रॉब्लम ना हो। तो सारा चीज़ प्रॉपर काम कर रहा था, कोई तरह का इसमें दिक्कत नहीं है। कोई दिक्कत नहीं होता। छुइए छुइए, कोई दिक्कत ना नहीं। ना वही पूछ रहे हैं। कुछ हो रहा है, बहुत को डर लगता है। ना वही नहीं नहीं, सही भी, कभी कभी अर्थिंग भी आता है इसमें। हाँ इसीलिए बोल रहे हैं।